दोस्तों, टॉप गवर्नमेंट जॉब अपडेट के लिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाएं। आज इस वीडियो में मैं आपके लिए रेलवे भर्ती 2020 की अपडेट लेकर आ चुकी हूं। दोस्तों, बहुत बढ़िया मौका जो है वो डीजल लोको मॉडर्नाइजेशन वर्क से आ चुका है, मैं आपको बता दूं। और इस वैकेंसी के लिए महिलाओं को कोई एप्लीकेशन फी भी नहीं जमा करनी है। तो चलिए अब जल्दी से नजर डालते हैं ये जो डीजल लोको मॉडर्नाइजेशन वर्क से आ रही सरकारी नौकरी के ऊपर। देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं जो पोस्ट आई है वो आई है अप्राइंस की। और अगर टोटल वैकेंसीज की बात करें तो जो अप्राइंस की 182 वैकेंसीज जो हैं वो आ चुकी हैं। अब हम बात करेंगे कि ये जो क्या वैकेंसीज की कैटेगराइजेशन की गई है, किस किस ट्रेड में वैकेंसीज हैं। देखिए, जैसे आप देख सकते हैं जो इलेक्ट्रीशियन की 70, मैकेनिक डीजल की 40, मशीनिस्ट की 32, फिटर के लिए 23 और वेल्डर G&E के लिए 17 वैकेंसीज जो है वो निकाली गई हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं व्हाट इज एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट की, क्या एलिजिबिलिटी जो है डिमांड की गई है। देखिए, यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको एज लिमिट के बारे में बताऊंगी और जो एज है वो ट्रेड के अकॉर्डिंग जो है वो डिमांड की गई है। जैसे आप इधर देखिए, जो लोग इलेक्ट्रीशियन, मैकेनिक डीजल, मशीनिस्ट और फिटर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उनकी एज जो वो 15 से 24 ईयर्स के बीच होनी चाहिए और वेल्डर G&E के लिए 15 से 22 ईयर्स। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। देखिए, हर ट्रेड के लिए मैंने कलेक्ट किए। इलेक्ट्रीशियन के लिए आपने पास 10th क्लास एग्जामिनेशन विद साइंस एंड मैथमेटिक्स सब्जेक्ट और आपके 50% मार्क्स होने चाहिए एग्रीगेट में और आपने ITI इन इलेक्ट्रीशियन ट्रेड भी की हो। और जो लोग मैकेनिक डीजल के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उन्होंने 10th क्लास पास की हो, 50% मार्क्स एग्रीगेट में होने चाहिए और उन्होंने ITI इन मैकेनिक डीजल की हो। तो आप इधर डिटेल में हर ट्रेड के साथ क्या क्वालिफिकेशन डिमांड की गई है वो देख सकते हैं इधर। और ये जो है बहुत सुनहरा मौका 8वीं पास के लिए भी लेकर आया है। देखिए, जैसे जो वेल्डर G&E के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उन्होंने 8वीं पास कर रखी हो और उन्होंने ITI की हो वेल्डर के ट्रेड में। अब आगे बढ़ते हैं, नजर डालते हैं स्टाइफंड पे कि कितना स्टाइफंड जो है वो मिलेगा। देखिए दोस्तों, फर्स्ट ईयर में जो मिलेगा आपको 70% ऑफ मिनिमम वेज ऑफ सेमी स्किल्ड वर्कर्स नोटिफाइड बाय द रिस्पेक्टिव स्टेट एंड यूटी। मतलब जो सेमी स्किल्ड वर्कर की जो वेज है, मिनिमम वेजेस है, उसका 70%। उसके बाद सेकेंड और थर्ड ईयर में जो है वो इंक्रीज होता जाएगा जो स्टाइफंड रहेगा। अब हम बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर की कि क्या भर्ती का प्रक्रिया है। दोस्तों, मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि क्या सिलेक्शन क्राइटेरिया है, बट अगर आप फर्स्ट टाइम इस चैनल पे विजिट कर रहे हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। जैसे ही आप सब्सक्राइब कर लोगे आपको हर गवर्नमेंट जॉब की अपडेट जो है वो एकदम मिल जाएगी। देखिए, सिलेक्शन जो होगी 2 स्टेजेस में होगी। पहला तो मेरिट लिस्ट बनेगी और जिन लोगों का नाम मेरिट लिस्ट में आ जाता है उसके बाद उनको सीधे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना है और जो लोग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का राउंड भी क्लियर कर लेते हैं उसके बाद उनको जो है वो फाइनल अप्राइंस की भर्ती पे जो है नियुक्त कर लिया जाएगा। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की कि क्या इंपॉर्टेंट डेट्स रहेंगी। देखिए, एप्लीकेशन की फी सबमिशन की। देखिए, जो लास्ट डेट फॉर ऑनलाइन एप्लीकेशन ऑफ सबमिशन है वो 26 मार्च 2020 शाम 5 बजे तक। और अगर हम लास्ट डेट फॉर द एप्लीकेशन ऑफ फी पेमेंट की देखें तो वो 30 मार्च 2020 शाम 5 बजे तक है। मतलब फीस का जो भुगतान करना है वो 30 मार्च से पहले करना है। तो दोस्तों, अब आप सोच रहे होंगे आपको अपने आवेदन कैसे भेजने हैं। आपको सिर्फ ऑनलाइन मोड से भेजने हैं और जो ऑनलाइन एप्लीकेशन का लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो दोस्तों, ये तो है जो वैकेंसीज आ रही हैं डीजल लोको मॉडर्नाइजेशन वर्क से वैकेंसीज जो अप्राइंस की निकली हैं उनके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन। अगर आपको और जानकारी चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन से dailynaukri.com के लिंक पे जाओ, उधर आप डिटेल में इन्फॉर्मेशन गैदर कर सकते हो और साथ ही ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, अगर फिर भी आपके मन में कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। और दोस्तों, हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना क्योंकि हम आपके लिए टॉप गवर्नमेंट जॉब की अपडेट्स और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेकर आते हैं।